मैम शर्ट उतारिए ये। ओह माय गॉड, तुम कितनी बड़ी चोरनी हो। तुम एक मिनट रुको, मैं सर को बुलाती हूँ। हेलो सर, एक मिनट बाहर आना। लेकिन दोस्तों, यदि आप भी सरस्वती माँ को अपनी माँ मानते हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय माँ सरस्वती लिख देना, जिसे माता रानी आपके ऊपर धन दौलत की बारिश कर दे। तुम्हें शर्म नहीं आती? तुम्हारी पढ़ने लिखने की उम्र है, कॉलेज जाने के बजाय, स्कूल जाने के बजाय तुम शोरूमों में यहाँ चोरियां करती फिरती हो।